हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है, स्पीकर नॉट वर्किंग वाली प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे इसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे तो साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। अगर यहाँ से वॉल्यूम कम रहता है तो भी साउंड कम आता है, तो आप सबसे पहले यहाँ से इसे फुल कर लेना। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो इस तरीके से वो सही हो जाएगी। अगर इस तरीके से भी सही नहीं होगा तो फिर अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर आ जाना है नीचे। तो जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नीचे आना है तो यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और देखिए इस पर क्लिक करने से क्या होगा, आपके मोबाइल के जो सेटिंग्स हैं वो रीसेट हो जाएगी। कुछ भी डिलीट नहीं होगा। फ़ोटो, वीडियो, सॉन्ग्स, फाइल जो भी रहेंगे आपके फ़ोन में ही रहेंगे। केवल आपकी सेटिंग रीसेट हो जाएगी। आपको इस पर क्लिक करना है और मोबाइल के जो लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड है उसे डालकर ओके कर देना है। अब हम वापस आते हैं। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके लिखना है रीसेट। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स का ऑप्शन आ जाएगा। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाएंगे। फिर यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। आप चाहें तो रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। जैसे ही इतना कर लेते हैं, अब फिर से एक बार आप वॉल्यूम वाले बटन को दबाकर यहाँ से चेक कर लेना वॉल्यूम फुल है कि नहीं। नहीं रहेगा तो यहाँ से फुल कर लेना। अब जो भी प्रॉब्लम रही थी वो सही हो गई है। इस तरीके से आप भी ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।